हेलो दोस्तों, तो ये गाड़ी मेरे पास आई थी रिपेयरिंग होने के लिए। गाड़ी बहुत दूर से आई है। एक मैकेनिक ने इसे खोल के बैठा था, वो मैकेनिक से हुआ नहीं। मैकेनिक ने जवाब दे दिया, भाई तुम दूसरे के पास ले जाओ। मैकेनिक ने मुझसे संपर्क किया, हमारे कंपनी से संपर्क किया और वो हमारे पास आया। हम लोग ने इसकी समस्या देखा तो इस गाड़ी में बहुत ज़्यादा परेशानी थी। गाड़ी में सर्विस नहीं हुई थी एक बार भी गाड़ी, और गाड़ी लगभग 20,000 किलोमीटर चलाई गई है बिना सर्विस के। अब आप ये डिस्क की हालत देखिए, डिस्क का नट एक्सेल सब कट गया है, ये हमको नया डालना पड़ेगा। ठीक है, एक्सेल बचा नहीं है, एक्सेल भी कट गया है, डिस्क भी कट गया है। डिस्क के साथ कॉम्बो ड्रम है, डिस्क और ड्रम दोनों आएगा। ठीक है, ये हमारा दूसरे दिन का वीडियो है, जब समय आ गया था, सामान आ गया था, बनाने का टाइम था। इस तरीके से गाड़ी इलेक्ट्रिक मत चलाया करो दोस्तों। इलेक्ट्रिक गाड़ी चलती है चार्जिंग से, इसका मतलब ये नहीं कि कोई इंसान किसी भी तरीके से यूज़ करे। ये इसका नया प्लेट है, आप लोग देख सकते हैं। ये हम लोग ने मंगाया, ऑर्डर देके बहुत महंगा गिरा है, कस्टमर को भी बहुत महंगा ही पड़ेगा। हम लोग ने इसका पूरा डिफेंसर खोला है, पूरा अंदर आप लोग देख ले क्या हालत हो गई है। ये इसका मोटर है, मोटर इसका अच्छा है, मोटर बच गया इसका। डिफेंसर के बेरिंग टूट गए, दोनों साइड के बेरिंग टूट गए इसके। एक्सेल बेरिंग है, इसको कहते हैं, डिफेंसर में कनेक्ट होता है। ये बेरिंग दोनों साइड के फूट गए थे और गाड़ी उसके बाद भी चली थी, बेरिंग फूटने के बाद भी चली थी। तो ये इसका मेन डिफेंसर का गरारी सिस्टम है, जिसको गियर बॉक्स बोल सकते। हम लोग इस बॉक्स को खोलेंगे अभी अच्छे तरीके से। आपको हम लोग इसको रिपेयर करके दिखाएंगे कि किस तरीके से रिपेयर करना चाहिए कोई चीज़ को। और अगर किसी को नहीं आता है तो कोई बात नहीं, मुझसे पूछ सकता है, मुझे कमेंट कर सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं बता सकता हूँ आप लोगों को। तो 3 व्हीलर का हो या 2 व्हीलर का हो, मैं दोनों का काम करता हूँ, आसानी से काम कर लेता हूँ, क्योंकि मैंने भी सीखा है, कहीं अच्छे से ही सीखा है। ये देखिए इसके अंदर का पूरी हालत क्या हुई है, ऑयल देखिए भाई। कस्टमर ने जिस तरीके से इस गाड़ी को चलाया था, 20,000 किलोमीटर, लाजवाब मानना पड़ेगा। ये इसका दूसरा पार्ट देखो, ये इसके सारे बेरिंग ख़राब हो गए। ये बच गया, किस्मत अच्छी है, बच गई, ये चीज़ भी बच गया। क्योंकि कस्टमर को जब ऐसा लगा कि ज़्यादा मांगेगा तो कस्टमर ने पोर्टर करवा दिया। तो ये हमारे पास आ गई है, इसको उंगली डाल के चेक करना है अंदर से घुमाकर कि आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है। अगर ज़्यादा आवाज़ आती है, ज़्यादा प्ले रहता है, तो उसको चेंज करना पड़ता है। वो मैकेनिक के ऊपर डिपेंड करता है कि मैकेनिक उसको किस तरीके से चेक करना है। उसको अगर अनुभव है सामान चेक करने का तो वो चेक कर सकता है अच्छे तरीके से। ये क्योंकि बहुत कॉस्टली पड़ता है, बहुत महंगा गिरता है, इसके लिए इसको अच्छी तरीके से चेक करें, ताकि लगाने के बाद ना ही आपका समय ख़राब हो और ना ही कस्टमर का पैसा ख़राब हो। हम लोग इसकी पूरी सर्विसिंग करेंगे, आपको दिखाएंगे। पेट्रोल से धोना पड़ेगा। ये एक्सेल है, ये एक्सेल हम लोग ने बनवाया है। एक्सेल कस्टमर का पैसा नहीं खाया, एक्सेल वेल्डिंग करवा के, कट करवा के बनवा दिए हम लोगों ने। एक्सेल में उनका पैसा बच गया था। और हम लोग ने ड्रम डाला था, पूरा डिस सेट। ये एसकेएफ का ओरिजिनल कंपनी का बेरिंग है, और ये एसकेएफ का 2 बड़ा बेरिंग है। ये एसकेएफ ओरिजिनल कंपनी का बेरिंग है, आप लोग देख सकते हैं, 2 बेरिंग है, बाकी और भी 4 बेरिंग है। ग्रीस का डब्बा नया लिया हूँ लगाने के लिए। इसको देखो, पेट्रोल से इस तरीके से पूरा साफ़ करके रखा हूँ वापस फिटिंग करने के लिए। अभी इसको मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से साफ़ हुआ था ये। अब आप देख सकते हैं किस तरीके से साफ़ करना पड़ता है ये पूरा का पूरा डिफेंसर, और उसके बाद इसके अंदर के सारे पार्ट्स अच्छे तरीके से पेट्रोल से साफ़ कर दें। क्योंकि वॉशिंग करवाने जाएंगे, कुछ निकलते कुछ नहीं निकलते, प्रेशर मरवाना पड़ता है। अब प्रेशर के लिए कस्टमर को किधर दौड़ाएंगे, इसलिए पेट्रोल कस्टमर ला पाता है, इसलिए हम लोग साफ़ करते पेट्रोल से ही। अच्छे तरीके से ये पूरा साफ़ करके पूरे अच्छे तरीके से साफ़ करके धो के हम लोग को इसको सूखने के लिए रखना है, जैसा मैंने आपको पहले दिखाया था कि सूख गया था। बस।
कुछ नहीं करना है, बस इस तरीके से साफ़ कर देना है। सारे बेरिंग चेंज कर देना है इसके डिफेंसर के। मेन चीज़ होती है करारी गियर, उसको अगर कोई मैकेनिक को अच्छे तरीके से चेक करना आता है तो उसमें आपका समय और पैसा दोनों बच सकता है। नहीं तो दोबारा खुलना पड़ेगा फिटिंग होने के बाद, फिर दोबारा मेहनत गिरेगा। तो उसको अच्छे से ध्यान से चेक करें। चेक करने के समय पे अगर अच्छा है तो कोई बात नहीं, लगा दे, और ख़राब है तो चेंज कर दे। उस गियर बॉक्स में 300 ml ऑयल पड़ता है, याद रखें मैकेनिक दोस्तों जो हैं। हम लोग ने इसको उसके दूसरे दिन पूरा फिटिंग करके चेक कर रहे थे हम लोग ने कि देखते हैं कैसा है, तो हमारा सारा काम हो गया था। लेकिन एक चीज़ फंस गया था कस्टमर का, ब्रेक, डिस्क ब्रेक एयर निकल गया था इस डिस्क का, और कस्टमर ने बहुत चलाया था, फेल था। हम लोग ने नया दोनों कैलिपर लगा दिए, सारा पाइप साफ़ कर दिए स्प्रे मार के, तो भी इसका स्प्रे नहीं बन रहा था, कंप्रेसर नहीं बन रहा था, एयर नहीं निकल रहा था। इस चक्कर में हम लोग ने नया मास्टर सिलेंडर भी डाल दिए, और उसके बाद कम से कम नहीं तो 10 डब्बा ऑयल ख़त्म कर दिए, फिर भी नहीं बना था। लेकिन इसमें एक छोटा सा फॉल्ट था, कैलिपर दोनों ख़राब थे, जाम हो गए थे, कस्टमर ने सर्विस नहीं करवाया था, इसके लिए हम लोग को इतनी परेशानी हुई थी। हम लोग ने इसको बना दिया अच्छे तरीके